आप सभी का हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे टाइपिंग के बारे में। मान लीजिए आपके पास कंप्यूटर भी नहीं है, लैपटॉप भी नहीं है, ठीक है। तो आप टाइपिंग कैसे सीख सकते हैं, जो कि बहुत सारे एग्जाम में टाइपिंग की ज़रूरत होती है। तो आप सिर्फ कीबोर्ड की बस ज़रूरत होगी। कीबोर्ड आपके पास है और मोबाइल तो आपके पास स्मार्टफोन होगा ही। बस एक OTG कनेक्शन लेना होगा। OTG कनेक्शन, ये हुआ OTG, बाज़ार में मिल जाएगा। बस इस कीबोर्ड से इसको कनेक्ट कर देंगे, इससे कनेक्ट कर देंगे। इसको कनेक्ट करने के बाद ये चीज़ इसे मोबाइल में कनेक्ट कर देंगे, इसको जहाँ से रिचार्ज होता है। इसके बाद आपका कीबोर्ड से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जो आपको प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं टाइपिंग के, सर्च करके आप टाइप कर सकते हैं।